इंट्रोडक्शन टू सी लैंग्वेज। सी इज ए पावरफुल सिस्टम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। इट कैन बी यूज टू डेवलप सॉफ्टवेयर लाइक ऑपरेटिंग सिस्टम्स, डेटाबेसेस, कंपाइलर्स एंड मैनी अदर सिस्टम सॉफ्टवेयर्स। सी प्रोग्रामिंग इज एन एक्सलेंट लैंग्वेज टू लर्न टू प्रोग्राम फॉर बिगिनर्स। सी लैंग्वेज इज वेरी सिंपल फॉर द बिगिनर्स। सी इज ए प्रोग्रामिंग लैंग्वेज डेवलप्ड बाय डेनिस रिची इन 1972 एट 80s एंड टीज बेल लेबोरेटरीज। लैंग्वेजेस कैन बी डिवाइडेड इंटू टू कैटेगरीज, प्रॉब्लम ओरिएंटेड, दैट मीन्स हाई लेवल लैंग्वेज। ए हाई लेवल लैंग्वेज इज ए प्रोग्रामिंग लैंग्वेज डिजाइन टू सिंप्लीफाई कंप्यूटर प्रोग्रामिंग। मोस्ट कॉमन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आर कंसिडर्ड हाई लेवल लैंग्वेजेस, फॉर एग्जाम्पल बेसिक, फोरट्रॉन, पास्कल, कोबोल, सी, सी प्लस प्लस, जावा। दीज आर मशीन इंडिपेंडेंट लैंग्वेजेस। नाउ मशीन ओरिएंटेड, दैट मीन्स लो लेवल लैंग्वेजेस। लो लेवल लैंग्वेज इज मशीन रीडेबल फॉर्म ऑफ प्रोग्राम। लो लेवल प्रोग्राम्स आर लैंग्वेजेस आर डिफिकल्ट टू राइट एंड कंपाइल, फॉर एग्जाम्पल असेंबली एंड मशीन कोर आर द लो लेवल लैंग्वेजेस। सी बट सी इज कंसिडर्ड एज मिडल लेवल लैंग्वेज। सी लैंग्वेज हैज द फीचर्स ऑफ बोथ लैंग्वेजेस। सी इज मॉड्यूलर, पोर्टेबल एंड रीयूजेबल। नाउ फीचर्स ऑफ सी प्रोग्राम। स्ट्रक्चर्ड सी प्रोग्रामिंग, स्ट्रक्चर्ड लैंग्वेज। इट हैज द एबिलिटी टू डिवाइड एंड हाइड ऑल द इंफॉर्मेशन एंड इंस्ट्रक्शन। सी इज वेल स्ट्रक्चर्ड लैंग्वेज कंपेयर टू अदर। नेक्स्ट जनरल पर्पस लैंग्वेज। इट कैन ऑल्सो बी यूज फॉर बिजनेस एंड साइंटिफिक एप्लीकेशन। बिजनेस पर्पज से हम कह सकते हैं कि बिजनेस लैंग्वेज इज कोबोल लैंग्वेज। बिजनेस लैंग्वेजेज के लिए हम कोबोल लैंग्वेज यूज करते थे। बिजनेस पर्पज से साइंटिफिक पर्पज के लिए फोरट्रॉन लैंग्वेज यूज करते थे। इट इज अडोप्टेड इन लेटर 1990। Portability is the ability of software to be transferred from one machine to another machine. It is the ability to port or use the software later. One program C program can be reused. Next, code reusability and ability to customize and extend it. Reusability. Code reusability means that we can use similar code without having to rewrite it everywhere. A programmer can be easily create his own function. Own functions means we can use our user defined function. It can be used repeatedly in different application. The function are supported by C library. A library is a collection of header file exposed for use by other programs. Function can be added to C library continuously. We can add our user-defined function in C library. Limited number of keywords. There are only 32 keywords in C. 27 keywords are given by Ricci. The strength of C lies in its inbuilt function. Inbuilt function is a function that is built into an application and can be used by end user. Unix system provides as large number of C function. Other are specialized in their applications. Now usages of C language. C language is used to develop system applications that form major portion of operating systems such as Windows, Unix and Linux.
Operating systems, C compiler and all Unix applications, programs are written in C language. Below are some example of uses of C language. Database systems, graphics packages, word processors, spreadsheets, operating system development, compiler and assemblers, network drivers, interpreters. Now C program. Hash include stdio.h. ये हमारी header file है. Then int main के फिर हम use करते हैं opening curly bracket के बाद हमने लिखा printf hello c language हम इसमें print करवा रहे हैं, return 0, then closing bracket. देखो अब हमने hash include stdio.h includes the standard input output library function. The printf function is defined in stdio.h. hash include हमारा preprocessor directive है, इसमें हमने header file use किया है, standard input output header file. Then int main, the main function is the entry point of every program in C language. The main function, हमारा compiler main function से program compile करना शुरू करता है, और जो main की prototype है int. The printf function is used to print data on the console. Printf function का हम use करते हैं data या information को print कराने के लिए. Return 0. The return 0 statement returns execution status to the operating system. 0 value is used for successful execution and 1 for unsuccessful execution. ये था हमारा program. How to compile and run the C program? हम इस program को compile और run कैसे करते हैं? देखो, there are two ways to compile and run the C program, by menu and by shortcuts. By menu, हम menu के through कैसे करेंगे? Now click the compile menu, then compile submenu to compile the C program. ये GUI based है. Then click on run menu, then run submenu to the run C program. Then by shortcut. अब shortcut के through कैसे, कौन सी की यूज करेंगे? Press Alt F9 की for compilation. प्रोग्राम को कंपाइल करने के लिए हम यूज करते हैं Alt F9, और प्रोग्राम को रन करने के लिए हम यूज करते हैं Ctrl+F9. ये हमारे दो तरीके हैं कंपाइल करने के और रन करने के. फिर हम ये प्रोग्राम कि पूरा प्रोसेस क्या होता है इसको रन करने के लिए और कंपाइल करने के लिए, ये पूरा प्रोसेस देखेंगे इस डायग्राम के थ्रू. फर्स्ट ऑफ ऑल सोर्स कोड क्या है? देखो सोर्स कोड, ये प्रोग्राम हमने सी लैंग्वेज का, ये जो प्रोग्राम लिखा है, कोई भी टेक्स्ट एडिटर हम जो यूज करते हैं और उसके अंदर हम जो प्रोग्रामिंग करते हैं उसको हम सोर्स कोड बोलते हैं. ये हमारा हमारे प्रोग्राम का सोर्स कोड है hash include stdio.h क्लोजिंग ब्रैकेट तक हमने जो यूज किया. हम इसको फिर सेव करते हैं, F2 बटन प्रेस करके सेव किया हमने. सेव करने के लिए हम यूज करते हैं .c एक्सटेंशन सी लैंग्वेज के लिए. हमने इसे कोई भी नाम दिया, जैसे hello.c. हमने, ये हमारा सोर्स कोड है. फिर इसमें प्री प्रोसेसर का वर्क करता है. प्री प्रोसेसर क्या है? हैश इंक्लूड डायरेक्टिव, ये हमारा प्री प्रोसेसर है जिसमें हमने stdio.h डिफाइन किया हुआ है. अब ये हमारा प्री प्रोसेसर प्रोग्राम को एक्सपेंड करता है. एक्सपेंड मीन्स हमने जो यहाँ पे यूज किया stdio.h, ये हमारे प्रिंटफ, हमारे इनपुट और आउटपुट फंक्शन को एक्सिक्यूट करने के लिए यूज होता है. तो ये हमारा प्रिंटफ और स्कैनफ
जो फंक्शन है उनको एग्जीक्यूट करेगा, तो ये हमारे प्रोग्राम को एक्सपेंड करता है प्री प्रोसेसर। फिर हम प्रोग्राम को कंपाइल करते हैं कि हमारे प्रोग्राम में कोई एरर तो नहीं। कंपाइल करते हैं तो हमारे पास ऑब्जेक्ट कोड ओबीजे फाइल बनती है। ऑब्जेक्ट कोड में ये हमारे सोर्स कोड को कन्वर्ट कर देता है ऑब्जेक्ट कोड में, उसको हम बोलते हैं ओबीजे फाइल। फिर हम प्रोग्राम को रन करते हैं। रन के अभी हमने बाय मेनू से भी रन कर सकते हैं, शॉर्टकट की से भी रन कर सकते हैं। फिर रन करते जब हम रन करते हैं तो लिंकर्स यूज होते हैं। लिंकर्स हमारे प्रोग्राम में हमने जो एक्स्ट्रा फाइल्स यूज किए हैं उनको लिंक करता है और हमारे पास exe फाइल बनकर तैयार होती है। तो ये हमारे प्रोग्राम का कि हम प्रोग्राम को कैसे कंपाइल और रन करते हैं, ये उसका प्रोसेस था। नाउ प्री प्रोसेसर। प्री प्रोसेसर है क्या? द सोर्स कोड इज द कोड विच इज रिटन इन ए टेक्स्ट एडिटर एंड सोर्स कोड फाइल इज गिवन एन एक्सटेंशन .c। दिस सोर्स कोड इज फर्स्ट पास्ड टू द प्री प्रोसेसर एंड देन द प्री प्रोसेसर एक्सपेंड दिस कोड। After expanding the code, expanded code is passed to the compiler. Now compiler, the code which is expanded by the preprocessor is passed to the compiler. Compiler converts this code into assembly code. Compiler हमारे इस program को source code को क्या करता है? Convert करता है assembly code में। और वी कैन से दैट सी कंपाइलर कन्वर्ट द प्री प्रोसेस्ड कोड इन टू असेंबली कोड। नाउ असेंबलर, असेंबली कोड इज कन्वर्टेड इन टू ऑब्जेक्ट कोड बाई यूजिंग एन असेंबलर। द नेम ऑफ ऑब्जेक्ट फाइल रोटेटेड बाई द असेंबलर इज द सेम एज सोर्स फाइल। एक्सटेंशन ऑफ द ऑब्जेक्ट फाइल इन डॉस इन डॉट ओबीजे एंड इन यूनिक्स एक्सटेंशन इज ओ। इफ द नेम ऑफ सोर्स file is hello.c, then name of object file would be hello.obj. Now linkers. The main working of linkers is to the combine and object code of library files with the object code of our programs. Now we will discuss benefits of C language. As a middle level language, C combines the features of both high level and low level languages. C is a structured programming language which allows a complex program to be broken into simpler programs called functions. Next, C language is case sensitive, which means lowercase and uppercase letter are treated differently. C is highly portable and is used for scripting system application which form a major part of Windows, Unix, Linux operating system. C is general purpose programming language and can efficiently work on enterprises, applications, game, graphics, applications and calculations. Now keywords. See keywords. Keywords are the words whose meaning has already been explained to the C compiler. There are only 32 keywords available in C. The keywords are also called reserve words. हम कीवर्ड्स जो यूज करते हैं इनके मीनिंग्स पहले ही हमारे कंपाइलर के लिए इनकी सी लाइब्रेरी में इनका मीनिंग पहले ही एक्सप्लेन्ड होता है। ऐसे वेरिएबल नेम हम कीवर्ड्स को यूज नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल ब्रेक, एल्स, लॉन्ग, स्विच, केस, कैर। कैरेक्टर इज ए डेटा टाइप्स। कैर इज ए कैरेक्टर टाइप्स ऑफ data types. Char keywords is used to define the character data types. C character set. A character denotes any alphabet, digit or special symbol used to represent information. Following are the valid alphabet, numbers, special symbols allowed in C. Alphabet. In uppercase,
A to Z and lower case V A to Z. C language is case sensitive language. Digits 0 to 9 special symbols and ये कुछ स्पेशल सिंबल है जो हम इसमें यूज करते हैं. डेटा टाइप्स एंड प्लेस होल्डर्स. डेटा टाइप्स डिफाइन ए सेट ऑफ वैल्यूज दैट ए वेरिएबल कैन स्टोर अलोंग विद ए सेट ऑफ ऑपरेशंस दैट कैन बी परफॉर्म्ड ऑन इट. कॉमन डेटा टाइप्स इंट फॉर इंटीजर, कैर कैरेक्टर, लॉन्ग इंटीजर, float, float number, double, long, float. Placeholders. Placeholder are used to determine when what type of value are going to be put or displayed, depending on what type of function that you use. हम किस तरह का data types use करते हैं, उसके लिए कौन सा placeholder use करेंगे? देखो, placeholders और format. Placeholders में हमने percent C ये हम यूज करते हैं करेक्टर डेटा टाइप्स के लिए. डी साइंड डेसिमल इंटीजर के लिए. एस ए स्ट्रिंग के लिए यूज करते हैं. ई साइंटिफिक नोटेशन के लिए. एफ डेसिमल फ्लोटिंग पॉइंट और पी फॉर डिस्प्ले ए पॉइंटर. कंक्लूजन. हमने इस इन पीपीटीज में क्या पढ़ा. कंक्लूजन. इन दिस लेक्चर वी हैव डिस्कस्ड अबाउट इंट्रोडक्शन ऑफ सी प्रोग्रामिंग, इट्स फीचर एंड कंपाइलेशन प्रोसेस. बिसाइड दिस वी हैव आल्सो डिस्कस्ड अबाउट कीवर्ड्स एंड रिजर्व वर्ड्स यूज्ड इन सी लैंग्वेज.